दोस्तों, ये रही हमारी कोफ्ता की सब्जी। लौकी हमने बना के रख लिया है, छान के पकौड़े को। उसके बाद तड़का अच्छे से भून के ये देखो मैंने बना लिए हैं। इसके बाद हम मसालों को थोड़ा बेसन और सारे मसालों को मिला के फिर हम तड़के में तड़का भुने हुए में डाल के उसको थोड़ा पकाएंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब तो कर दिया करो। टमाटर को छोटे छोटे में ग्राइंड करके उसको हम भूनेंगे पत्ते को। अच्छे से उसको भून के पकाएंगे। जब अच्छे से तड़का पक जाए टमाटर, फिर मसाला को हम डालेंगे। फिर मसाले को डाल के अच्छे से हम इसको पकाएंगे। इसमें थोड़ा पानी डाल के उसको फिर हम गाढ़े होने तक पकाए के उसमें हम फिर अपनी पकौड़े डाल देंगे। फिर पकौड़े डाल के उसको थोड़ी देर तक पकाएंगे। ऊपर से हम कसूरी मेथी और धनिया डाल देंगे। हमारी सब्जी रेडी, स्वादिष्ट यम्मी। मेहनत कर रही हूँ, लाइक सब्सक्राइब कर दो ना प्लीज़। ये ज़्यादा गुरु बनने की जरूरत नहीं है, ये अपना ही है। हमारे भाई है ना बरेली में, उन्होंने दे रहा। देखो ना इतनी अच्छी सब्जी अम्मी बनाई हूँ।